इंसान बुर्ज खलीफा जितना बड़ी इमारत बना ले, अपने लिए खूब आरामदायक चीज़ें बना ले, खूब आलीशान बंगले बना ले, लेकिन वो सारी जो मैन मेड चीज़ें, जो आर्टिफिशियल चीज़ें हैं, उसके एनर्जी को ड्रेन करेंगी। आप कहीं भी चले जाओ, जो मैन मेड है, किसी भी रेस्टोरेंट में चले जाओ, किसी भी बार में चले जाओ, आपकी एनर्जी ड्रेन होगी। आप वहाँ पे आनंद महसूस नहीं कर सकते। बट इसके उलट अगर आप किसी जंगल में चले जाते हो, किसी प्रकृति के छाँव में चले जाते हो, किसी ऐसे जगह चले जाते हो जो प्रकृति से परिपूर्ण है, वहाँ पे आप टोटली इनर्जाइज हो जाओगे, इतने इनर्जाइज हो जाओगे कि जो चीज़ें आपके अंदर से खोई हुई हैं उसको आप प्राप्त कर रहे हो। तो इसमें डिफरेंस देखो, आपको जो चीज़ें फ्री में मिली हुई हैं, जो प्रकृति प्रदत्त हैं, वो चीज़ें आपको एनर्जाइज करती हैं।